भोला शोला चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं नए वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले देखने के लिए। अपने फेवरेट सोशल मीडिया नेटवर्क साइट्स पर भोला शोला चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब और फॉलो करें। अपने दोस्तों, पड़ोसियों, पेट लवर्स के साथ हमारे वीडियोस और चैनल संबंधित जानकारी को साझा करें। हाय फ्रेंड्स, आज का टॉपिक है कि अभी देखो ये मौसम चेंज हो रहे हैं डे बाय डे। अभी ऑलमोस्ट हम सर्दियों की तरफ जा रहे हैं। हमारे डॉग पहले गर्मियों में उतनी हाई प्रोटीन, हाई फैट वाली फीड खा नहीं रहे थे, डाइजेस्ट नहीं कर पा रहे थे। लेकिन अभी हम बात करेंगे आज, एक तो होती है नॉर्मल फीड, उसके बाद आता है एक स्टेटस प्रीमियम और एक अल्ट्रा प्रीमियम जो उससे भी ऊपर होता है। और हमारी एक इंडियन कंपनी है ड्रूस जो ये प्रोडक्ट बनाती है। तो आज का पूरा टॉपिक में फ्रेंड अल्ट्रा प्रीमियम, ये तीनों नॉर्मल, प्रीमियम और अल्ट्रा प्रीमियम में क्या डिफरेंस है और हमारा अपने डॉग को अल्ट्रा प्रीमियम पर क्यों फीड देनी है, उसका क्या बेनिफिट है। फ्रेंड्स, हम स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। तो अभिषेक सर एक बार फिर मेरे साथ हैं और आपको बेटर ये तीनों फीडों के बारे में क्या डिफरेंस है और ड्रूल के माध्यम से क्या हमारी इंडियन कंपनी ने जो अल्ट्रा प्रीमियम लाया है उसका सब ये फिर आपको बताएंगे। नमस्कार दोस्तों, मैं फिर से अभिषेक आपके सामने हाजिर हूँ। सर ने जैसे अभी बताया कि मार्केट में जो फीडें होती हैं उसकी कैटेगरीज डिफाइंड की हुई रहती है, प्रोफेशनल रेंज और नॉर्मल रेंज। और प्रोफेशनल रेंज हो चाहे नॉर्मल रेंज हो, इन दोनों के अंदर बाई प्रोडक्ट ज़रूर मिला हुआ रहता है। हमारी पिछली वीडियो में मैंने बाई प्रोडक्ट के बारे में अच्छी खासी डेफिनेशन की हुई है, आप लोगों को बताया हुआ है। सुपर प्रीमियम रेंज हमारी एक आती है फोकस, वो लेस ग्रेन फीड थी सर, वो उसमें बेसिकली प्रीमियम रेंज में, और उसके साथ 40% रियल चिकन वगैरह सब कुछ था, तो वो हम सुपर प्रीमियम कैटेगरी में काउंट करते हैं। लेकिन कंपनी ने कुछ सोच समझ के एक फीड ऐसी तैयार की जिसका एक टैग लाइन है, लाइफ प्रिजर्व फार्मूला। और लाइफ प्रिजर्व फार्मूला जो हमारी कंपनी को दे सकती है वो है कैनाइन क्रिक। सर फीड कैनाइन क्रिक ब्रांड नेम से आती है सर, देखिए एक बार जूम करके दिखाया सर, कैनाइन क्रिक अल्ट्रा प्रीमियम रेंज। अब ये कैनाइन क्रिक है क्या, इसके अंदर हमने क्या दिया हुआ है। हम भारतीय इंडियन डॉग ब्रीड्स की श्रृंखला को आगे बढ़ाते हुए आज आपके सामने एक और ब्रीड लेके आए हैं। तस्वीर में दिखाए गए इस इंडियन डॉग ब्रीड पर गौर करें और अगर आप इसके विषय में अन्य रोचक तथ्य जानना चाहते हैं तो हमारे साथ बने रहें। यहाँ पे देखिए लाइफ प्रिजर्वेशन फार्मूला है, लाइफ प्रिजर्वेशन फार्मूला हर पैकेट के ऊपर आपको लिखा हुआ मिलेगा। तो सर अब बताते हैं कि इसके अंदर है क्या। सबसे पहले ये सर ग्रेन फ्री फीड है। ग्रेन यानी आप घर में मक्का खाते हैं, उसके अलावा चावल खाते हैं, कोई भी ग्रेन हो तो वो इसके अंदर नहीं मिलाया गया है। ये ग्रेन फ्री फीड है। इसके अंदर 7 एंटीऑक्सीडेंट, जो भी बेस्ट एंटीऑक्सीडेंट मार्केट में अवेलेबल था, हमने इस फीड के साथ यूज किया। एंटीऑक्सीडेंट का क्या काम है, जब वो शरीर के अंदर जाता है तो बीमारियां, रोग, जो डॉग के अंदर रोग प्रतिरोध का जो क्षमता होता है उससे लड़ने में ये सहायता देता है एंटीऑक्सीडेंट। और तीसरी सबसे पहले चीज़ है 48% इसके अंदर रियल चिकन है। जो इसके अंदर जो एंटीऑक्सीडेंट है ये सुपर एंटीऑक्सीडेंट है सर, इससे ऊपर का कोई एंटीऑक्सीडेंट हम यूज नहीं करते हैं। दूसरा, इसके जो किब्बल हैं वो कोल्ड फॉर्म किब्बल हैं। अब ये पॉइंट है, किब्बल माय फ्रेंड, जो दाने कहते हाँ, हैं दाने को, हाँ, उसकी बात कर रहे हैं। जो दाना है वो कोल्ड फॉर्म किब्बल है। अब कोल्ड फॉर्म है क्या, नॉर्मली जो फीड बनती है दूसरी कैनाइन क्रिक को छोड़ के दूसरी हमारी कंपनी की चाहे फीड हो या कोई और भी कंपनी की फीड हो, कोई भी जो फीड बनती है वो बहुत ही हाई टेम्परेचर पे बनती है। इतनी हाई टेम्परेचर पे बनती है, उसके बाद फिर जब वो बन के तैयार होती है फिर उसके ऊपर मिनरल्स वगैरह का स्प्रे किया जाता है। लेकिन जब जो रॉ मटेरियल के अंदर जो एक्चुअल उसकी मिनरल्स हैं, प्रोटीन है, वाइटामिन्स हैं, वो हाई टेम्परेचर पे डिस्ट्रॉय होने के 95% से अबव के चांसेस होते हैं। इसलिए इस फीड को उस पॉइंट को देखते हुए
तैयार किया गया है कोल्ड फॉर्म, यानी बहुत ही लो टेम्परेचर पे इसको तैयार किया गया है और उसको बनाने में बहुत टाइम लगता है, बहुत ज़्यादा टाइम लगता है सर इसको फीड को बनाने में। इसलिए इसके जो किबल्स हैं कोल्ड फॉर्म किबल्ड हैं, ताकि इसके जो रॉ मटेरियल के प्रोटीन है, मिनरल्स है, जो भी उसके अंदर आपको विटामिन है, कार्बोहाइड्रेट है, ये सारा कुछ इनरिच रहे, मतलब उसके अंदर मेंटेन रहे, वो हाई टेम्परेचर पे ख़राब ना हो जाए, इसलिए इसको हाई टेम्परेचर पे बनाया ही नहीं गया। ठीक है, जो एंटीऑक्सीडेंट की मैं बात करूं, इसके अंदर जो 7 एंटीऑक्सीडेंट है, स्पेनिच है, पम्पकिन्स हैं, क्रेनबेरी है, ब्लूबेरी है, पोमीग्रेनेट है, ब्लैकबेरी है और एप्पल है। अब ये मैंने ये जो 7 नाम लिए हैं, इससे ऊपर की सर कोई एंटीऑक्सीडेंट बेस्ट एंटीऑक्सीडेंट आती नहीं है। तो इन सारी चीज़ों से मिलके हमारा ये फूड स्टार्ट हमने बनाया हुआ है कैनाइन क्रिक। अब इसमें सर रेंज की मैं बात करूं, जो सर पहला रेंज है कैनाइन क्रिक अल्ट्रा प्रीमियम स्टार्टर। इसका जो पहली पैकिंग आती है दैट इज़ 1.5 kg, 1 किलो 500 ग्राम, हिंदी में 1.5 किलो। 1.5 किलो की सर पैकिंग है, MRP 750। हर पैकिंग के साथ एक आपको कंटेनर फ्री मिलेगा। ये फ्री कंटेनर के अंदर एक फीडिंग बाउल, एक मेजरिंग कप, उसके बाद आपको इसकी पपी केयर की गाइड होगी, एक कैनाइन क्रिक कैसे कैसे यूज करना है, फीडिंग गाइडलाइंस होंगी और साथ में कूपन होगा। कूपन में आपके कस्टमर की बेनिफिट्स के लिए कि आपको ये फीड अच्छा लगा है, ठीक है, आपका डॉग खा रहा है, एक्सेप्ट कर रहा है, रिजल्ट बेस्ट आ रहे हैं, तो उसमें आप नेक्स्ट परचेज पे, नेक्स्ट जो भी परचेज करेंगे कूपन अंदर से निकलेगा, कुछ भी हो सकता है, बाई 13.5 kg गेट 4 kg फ्री, या बाई 4 kg गेट 1.2 kg फ्री। ऐसे कुछ स्कीम आपको कूपन मेंशन होगा, पर वो जो भी कूपन वैलिड होगा नेक्स्ट परचेज पे होगा। इसके बाद सर आता है हमारा कैनाइन क्रिक स्टार्टर 4 kg, ये अगली पैकिंग है 4 किलो। ये कंटेनर की पैकिंग बीच में ही आती है, ये फीड बीच में इस कंटेनर के अंदर ही होगी सर फीड, और कंटेनर भी साथ में बीच में होगा, जिसकी MRP होगी सर 2200 रुपये। इसके अलावा हमारा कैनाइन क्रिक स्टार्टर ये बड़ा पैकेट आता है 13.5 किलो का, जिसकी MRP इस टाइम पे 6750, 6750 रुपये। 13.5 किलो की पैकिंग आपको मार्केट में अवेलेबल होगी। ये थी सर कैनाइन क्रिक स्टार्टर। अल्ट्रा प्रीमियम पपी, कैनाइन क्रिक पपी, 3 महीने के बाद आप अपने डॉग को अल्ट्रा प्रीमियम पपी की फीड दे सकते हैं। MRP बता देता हूँ, 1.2 kg की 650 MRP है, 4 किलो की MRP 2000 है, और अभी कंपनी की तरफ से स्कीम चल रही है, अगर आप 4 किलो का पैक लेते हैं तो आपको एक कंटेनर फ्री मिलेगा जिसमें आप फीड स्टोर करके रखें। इतनी महंगी फीड अगर आप ले रहे हैं और उसको अगर आप एयर टाइट कंटेनर में स्टोर करके ना रखें तो फीड, आज तो बरसातों का सीज़न है, हल्का सा भी पानी आया और इसमें तो ग्रेन फ्री है ही नहीं, 48% पूरा का पूरा चिकन ही है, रियल चिकन है, तो पानी के साथ वो तुरंत मॉइस्चर इंटरेक्ट करेगा और उसके अंदर कीड़े निकल जाएंगे। फिर आप दोष किसको दोगे? कंपनी पे, कि हमारी फीड के अंदर कीड़े निकले हैं, या कंपनी के ऊपर आप लगा के दोष देते हो। एक बार ख्याल रखें, आपके हाथ बिल्कुल भी गीले नहीं होने चाहिए, एक बूंद पानी भी नहीं होनी चाहिए फीड निकालते समय। उससे क्या होता है, मैं कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं, लेकिन चांसेस होते हैं कीड़े निकलने की। ये प्रॉब्लम आई थी, पीछे एक वीडियो भी आया था सर, बिल्कुल उसमें हमने देखा था, उसमें हमने रिप्लाई भी किया था कि आप उसको, बरसातों का सीज़न है, उसको थोड़ा ख्याल रखें, एयर टाइट कंटेनर में रखें ताकि मॉइस्चर से फ्री रहे, और मॉइस्चर फ्री रहेगा सर फीड तो वो डॉग पे अच्छा रिजल्ट देगा। तो ये पप्पी की फीड है, इसके साथ आपको कंटेनर फ्री मिल जाएगा। साथ में आपको ये 9 kg जिसकी MRP 4250 रुपये, और उसके बाद 13.5 किलो जिसकी MRP होगी 5900 रुपये। ठीक है, ये कैनाइन क्रिक पप्पी रेंज है। स्मॉल ब्रीड इसको 15 महीने तक की यूज कर सकते हैं, और जो लार्ज ब्रीड के डॉग हैं जिसका बॉडी वेट 10 किलो से ऊपर हो, अडल्ट बॉडी वेट उस ब्रीड की, उसको आप 12 महीने तक ये वाली फीड दे सकते हैं। इसके बाद सर हमारा आता है अल्ट्रा प्रीमियम एडल्ट रेंज पे आएगा, और पप्पी से शिफ्ट होकर इस पे आएगा। तो ये कैनाइन क्रिक एडल्ट है सर, जिसकी MRP 1.25 किलो की 600 रुपये है। 4 किलो के साथ सेम एज इट इज़ स्कीम चल रही है, कंटेनर फ्री मिल रहे हैं, 1800 प्रिंट है सर। उसके बाद जो इसका 9 किलो की पैकिंग है ये 3900 रुपये में आपको मिल जाएगी, और जो 13.5 किलो की पैकिंग है ये 5600 रुपये में आपको मार्केट में मिल जाएगी। अगर ये कैनाइन क्रिक देते हैं यानी बेस्ट ऑफ द बेस्ट दे रहे हैं। फ्रेंड, जो अल्ट्रा प्रीमियम एक मीनिंग्स है ना, अल्ट्रा प्रीमियम,
तो ये टॉप ऑफ द टॉप ही आप कह सकते हो। आई एम वेरी प्राउड कि हमारे देश की इंडियन कंपनी, ये पहली कंपनी है मेरे भारत की जिन्होंने ये फीड भी बनाई है। ये फीड बनाना आसान नहीं है, ठीक है इसमें जितने जो गाइडलाइन फॉलो करने पड़ते हैं, रियली रियली टफ। और ये सर फीड अगर हमारे कुछ फ्रेंड इंडिया से बाहर के हैं तो हम अप्रोक्स मिडिल ईस्ट वगैरह, श्रीलंका, नेपाल, आपको मलेशिया साइड के सारी कंट्रियाँ, एशिया की कुछ कंट्रियाँ, अप्रोक्स 17 हम अदर कंट्रियों में इस फीड को हम एक्सपोर्ट कर रहे हैं। जैसे कि हम बात कर रहे थे, इस भारतीय डॉग ब्रीड का नाम हिमालयन मस्टिफ है। आपने लोगों को इसे अन्य नामों से पुकारते हुए भी सुना होगा, जैसे कि हिमालयन गार्ड डॉग या फिर इंजीनियस तिब्बत मस्टिफ। इनकी शिकार करने की काबिलियत, ऊंचे ठंडे पहाड़ी इलाकों में रहना और कठिन परिस्थितियों का सामना करना, इतना सब कुछ सुनने और पढ़ने के बाद अगर कोई आपसे ये कहे कि हिमालयन गार्ड डॉग एक अत्यंत शांत स्वभाव के जीव है, तो शायद आप पहले विश्वास नहीं करेंगे। इसका अपने मालिक और उसके परिवार के प्रति प्यार देखते ही बनता है। हम में से कई लोग जानते होंगे कि हिमालयन मस्टिफ को गर्म इलाकों में रहना बिल्कुल पसंद नहीं है। दूसरी जानने वाली बात यह है कि इन्हें बाकी डॉग्स का साथ पसंद नहीं है। अगर बात ताकत, हौसले और कसौटी पर खरा उतरने की करें तो एक हिमालयन मस्टिफ 2 भेड़ियों पर भारी पड़ता है। जैसे हम पहले बात कर रहे थे, ये एक अत्यंत शांत स्वभाव के जीव हैं, परंतु कुछ गलत हो जाए तो ये हमेशा तैयार खड़े मिलते हैं। संक्षेप में कहें तो ये आखिरी दम तक लड़ते हैं और कभी पीछे नहीं मुड़ते। जाते हुए हम आपसे इतना कहना चाहेंगे कि भारतीय इंडियन डॉग ब्रीड्स को आगे लाने में हम में से हर एक को प्रयास जारी रखने होंगे। हमें सामाजिक और नैतिकता के आधार पर एक और जिम्मेदारी को अंजाम देना होगा। आप में से ही एक श्रोतागण पेट लवर की पुरानी बात कानों में रह रहकर गूंजती रहती है। उन्हीं के शब्दों में बात को दोहराना चाहता हूँ। हमें कम्युनिटी डॉग्स, स्ट्रे डॉग्स या स्ट्रीट डॉग्स कहने से परहेज रखूँगा मैं यहाँ पर कि मदद के लिए आगे आना होगा। हमें उन्हें अडॉप्ट या देख रेख करने में उनकी पूरी मदद करनी होगी। हैरानगी यहाँ होती है जब हम इन्हें बीमार कहकर अनदेखा कर देते हैं, वहीं इनकी काबिलियत, समझदारी और वफादारी कहीं भी कम नहीं आंकी जा सकती। हमारे ख्याल से इन्हें घर लाने पर आप 2 बातों से निश्चिंत हो सकते हैं, ब्लेसिंग्स और पॉजिटिव वाइब्स। हम दुआ करते हैं कि हमारी उम्मीदें एक दूसरे से यूं ही बढ़ती और पूरी होती जाएं और समाज का यूं ही विकास होता चला जाए।